ये 5-7 साल का मसला है। बहुत सारे बच्चे आपके पास चेस्ट इन्फेक्शन के आते हैं। हमने यही बेस सेट की हुई है कि पेरेंट्स में भी था तो कार्सिया होगी, ट्यूबर होगी, मेडोरिनम होगी, तो चेस्ट इन्फेक्शन है। चेस्ट को कौन दवाई मजबूत करती है? स्टेनोमेट मजबूत करती है, और रेटलिंग है तो एंटोमटार्ड करती है। हमने तो पहली दवाइयां ले ली, हमने स्टेनोमेट और एंटोमटार्ड दे देनी है, बच्चे की रेटलिंग और कफ ठीक हो जाती है। प्योरा में लिखता है, ड्रोसरा में हनीमन लिखता है, मैं नहीं लिखता, हनीमन लिखता है। जो कहते हैं बीमारी का नाम लो, हनीमन लिखता है। जब काली खांसी की वबा खा ली तो हमने एक एक डोज ड्रोसरा की दी और काली खांसी उससे ठीक हुई। कितनी देर लगती है प्रिस्क्राइब करने हुए काली खांसी की दवाई, बताओ मुझे। और आज की साइंस उससे बढ़ चुकी है। उस वक्त का निचोड़ नहीं था, आप उसको पटोसिन की एक डोज और एक ड्रोसरा की दे, आपकी काली खांसी ठीक हो जाती है। होती है कि नहीं ठीक हो जाती? फिर आप कहते हैं टाइम लगता है। कैसे टाइम लगता है? अंधों को रास्ते पे चलते हुए वाकई टाइम लगता है। आंखें नजर रखने वालों को कोई टाइम नहीं लगता, उसको रास्ते अय्या और रोशन अय्या की तरफ नजर आते हैं। हमने इस सिस्टम को निकालना है इन एनिमल से, हमने सिस्टम को निकालना है। आज का ये 300-400 का हाल, यहां से रेवोल्यूशन स्टार्ट करे। मैं वादा करता हूं कि मैं हर 3 महीने बाद सेशन करूंगा और हम एक एक बात का आपको हल बताएंगे। आपकी रेटलिंग खांसी की रेपर्टरी में 4 बड़ी दवाइयां हैं भाई, स्टेनोमेट है, एंटोमटार्ड है, कालिस हेल्प है और सेनेगा है। आपकी ड्राई कफ है, आपकी रूमेक्स है, आपकी ब्रोनिया है, आपकी स्पोंजिया है,